Welcome. Animals and their voice. कैमल की आवाज़. कंगारू की आवाज़. Dog barking sound. खच्चर की आवाज़. खरगोश की आवाज़. डोंकी मीन्स गधे की आवाज़. काऊ जो हमें दूध देती है उसकी आवाज़. पैंथर की रोर की आवाज़. चूहा जो आपके सारे सामान को कुतर देता है उसकी आवाज़. लेपर्ड की आवाज़. वुल्फ मीन्स भेड़िया. Hyena means wild dog. Bull means सांड. लॉयन तो आप सबने देखा ही होगा, उसकी गुर्राने की आवाज़. हाथी को भी आपने देखा होगा.
कैट जो आपका दूध पी जाती है घर में घुस के। पिग, इससे सब दूर रहते हैं क्योंकि ये गंदा होता है। भालू को भी देखा होगा आपने। इनसे तो आप ज़रूर प्यार करते होंगे बहुत। इसकी आपने स्टोरी सुनी होगी, लोमड़ी। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।